हेलो दोस्तों, मैं इस वीडियो में 3 टॉपिक पर बात करने वाला हूं। तो पहला टॉपिक है मेरा हेड वाल्व स्प्रिंग कैसे सेट करेंगे, और दूसरा टाइमिंग कैसे सेट करेंगे, और तीसरा है क्रैंकशाफ्ट बैलेंस और टाइमिंग सेटिंग। तो मेरे वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बन रहे, और मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो इसे ओपन कर लेंगे, खोल लेंगे। क्रैंकशाफ्ट बैलेंसर कवर बोले या ऑयल सील कवर, इसको खोल लेंगे। अब यहाँ से पहला टॉपिक चालू होता है। तो हम स्प्रिंग वाल्व लगा दिए हैं और ऑयल सील भी लगा दिए हैं। स्प्रिंग अब इसमें सेट करेंगे। देख सकते हैं दूसरे साइड का मैं सेट कर रखा हूँ। कुछ एक साइड का कंप्लीट कर दिया हूँ, दूसरे साइड का कंप्लीट करना बाकी है। तो सबसे पहले हमें क्या क्या चाहिए, ये इधर स्प्रिंग रखा हूँ, ये लॉक है, स्प्रिंग लॉक है जो वाल्व में फिक्स होता है। और ये पुलर जो वाल्व को दबाएगा, सॉरी स्प्रिंग को दबाएगा। तो चलिए सेट करते हैं। देख सकते हैं दबा रखा हूँ, कुछ ऐसे दबाएगा, नीचे वाल्व पे रहेगा और ऊपर स्प्रिंग पे दबा के रखेगा। अब इसमें अपना लॉक बैठा देंगे, लॉक बैठा के इसको वापस निकाल लेंगे। तो ये गैसकेट तो हम पहले गैसकेट बैठा लेंगे। गैसकेट बैठाने के बाद इसके ऊपर हेड रख लेंगे अपना। तो हेड रखते हैं, हेड रख दिया और बोल्ट भी डाल दिया। अब इसको टाइट कर लेंगे सब सही से। सब टाइट करने के बाद इसके बाद रोकर हाइड्रोलिक लगा लेंगे। इसे रोकर हाइड्रोलिक बोलते हैं, और इसके ऊपर जो आता है उसको रोकर बोलते हैं। तो कुछ ऐसा दिखता है रोकर, इसे एचएलए भी बोलते हैं, रोकर भी बोलते हैं। तो देख सकते हैं सब लगा दिए। अब इसके ऊपर कैम लगाएंगे, यह है कैम। तो इसको सबसे पहले कैम का पुली खोल लेंगे, सामने से पुली के कैम का खोल लेंगे दोनों का। एक में लैंकी आएगा और दूसरे में बोल्ट आएगा, दोनों खोल लेंगे। तो खोल लेते हैं, देख सकते हैं खोल के लगा दिया हूँ और पूरा फिटिंग कर भी दिया हूँ। अब कैम का पुली और बाइनस दोनों लगाएंगे, और साथ में सब चैन और गाइड वगैरह सब कंप्लीट कर लेंगे। जब तक सेट कर रहे हैं तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगी और किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए, उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। तो सबसे पहले ग्राफी दिखाता हूँ। ग्राफी कुछ ऐसा आएगा, सेम टू सेम ऐसे ही टाइमिंग भी सेट करेंगे। तो चलते हैं टाइमिंग की तरफ। यह टाइमिंग सेट करती है। टाइमिंग सेट हो गया और कैमशाफ्ट पोजीशन कुछ ऐसा आएगा इसका। और ये टाइमिंग चैन एग्जॉस्ट पुली मार का है, और ये इनलेट पुली मार का है। और नीचे ये क्रैंक पुली मार का है। अब इसके बाद सेट करते हैं क्रैंकशाफ्ट बैलेंसर। तो उसके लिए सबसे पहले ग्राफी देख सकते हैं, कुछ ऐसा आएगा। तो अब क्रैंकशाफ्ट बैलेंसर का चैन लगाते हैं। इसको भी लगाना कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको लगाने के लिए सबसे इजी तरीका यह है कि टाइम पिस्टन को टॉप पे करेंगे और सब मार्क से मार्क मिला देंगे। सबका डिस्टेंस बराबर है, जो चैन पे मार्क है सबका डिस्टेंस बराबर है। इसको लगाने का सबसे इजी तरीका यही है। और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएं मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, और अपने दोस्तों से भी कराएं और चैनल को शेयर करें, वीडियो को शेयर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, खुदा हाफिज़।